हेलो फ्रेंड्स, आज हम सीखेंगे बेल्च का मतलब। बेल्च का मतलब होता है डकार लेना, उगलना या पेट से हवा को मुंह के माध्यम से शोर के साथ बाहर आने देना। बर्प, एरक्ट, इजेक्ट भी इसी की तरह इस्तेमाल होने वाले दूसरे शब्द हैं। इसको सेंटेंस में यूज करते हैं, जैसे कारखानों की चिमनियां दिन रात धुआं उगलती रहती हैं। फैक्ट्री चिमनीज बेल्च आउट स्मोक डे एंड नाइट। उसने जोर से डकार ली। ही लेट आउट अ लाउड बेल्च। बसों की कतारें डीजल का धुआं उगल रही हैं। लाइन्स ऑफ बसेस बेल्च डीजल एग्जॉस्ट। सो आई होप अब आपको इसका मतलब समझ में आ गया होगा। तो मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह एक और न्यू वर्ड के साथ। थैंक यू।